Assalamu alaikum students, we will continue with our chapter that is circular motion. And our chapter was gravitational pull. We have completed Newton's law that is universal gravitational force and Kepler's law. All three Kepler's law we have completed. Now we will see circular motion. What is the circular motion? We have already read the motion of an object along the circumference of a circle. Circle is called circular motion. When object is moving in a circular way, that is the circular motion. Here, this is the second chapter, first chapter in the 9th standard motion. We have seen this, an object that is in blue color is moving in a circular motion. What are these examples? When you take a string and a stone or some object is attached at the other end of the string and you rotate. How you rotate? You pull that thing and you make it rotate. The object is moving in a circular motion. As you leave that string, the object will move straight somewhere. Object will move straight somewhere. See here, over here, the force is toward the inward direction. The force is pulling toward the inward direction and the object is moving in this direction. See the velocity of that object at every point in a circle. The object is having an angle 90 degree with the force. Object is having 90 degree angle with the force. If that object is left, the object will move the force. If suppose the force is left, the object will move straight. Then direction of the velocity is changing every time at every point. So this is the acceleration motion. Acceleration, you can say the object is accelerating. The change in motion velocity is called as acceleration. Here at every point the velocity is changing. The velocity is always tangential to the circle. Tangential means perpendicular. Perpendicular to the force. The direction of the velocity keep on changing, hence it is a accelerated motion. Change in velocity ko kya bolte? Acceleration bolte. So uniform circular motion dekhte. Abhi kyun padh rahe? Kyunki planet they all move also in a circular way. That's why we are reading all these things. A particle is said to perform uniform circular. Uniform जब होता है जब total distance जो होता है equal time in equal distance equal time में क्या करते हैं cover करते हैं body, तो उसको uniform बोलते हैं uniform motion. Uniform circular motion किसको बोलेंगे? If it move in a circle or circular arc with constant linear speed. Speed constant है, मतलब जो equal distance जो cover कर रहा है इक्वल इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन हो जाएगा. सी अब नाउ इन अ यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन एन ऑब्जेक्ट सी कवर इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम. सी दिस इज द स्ट्रिंग दैट एग्जांपल आई एम गिविंग. पर्सन इज रोटेटिंग revolving. Once he, तो उसका फोर्स किधर है? Towards internal. ये ऑब्जेक्ट किधर पुलिंग हो रहा है? इनवर्स डायरेक्शन में हो रहा है ना, एरो दिया हुआ है. और मूव किधर हो रहा है? ये डायरेक्शन में मूव हो रहा है. फोर्स और वेलोसिटी का एंगल क्या है? 90 डिग्री. इफ इट इज रिलीज, ये किधर जाएगा? ए की तरफ जाएगा, बी की तरफ नहीं जाएगा. तो सेम इज हैपनिंग with the planet also. What is written? In a uniform circular motion, a particle cover equal distance in equal interval of time. Yeah, I taught you. So planet में भी क्या होता है? Same होता है. Uniform circular motion होता है. हम लोग centripetal force के थ्रू बोलते हैं इसको. A force which act on any object moving along a circle and is directed towards the center is called centripetal force. If that object is moving in a circle and the force is directed inwards towards the center, then that force is called as centripetal force. So two conditions,
इट शुड बी इन सर्कुलर मोशन और जस्ट आर्क लाइक होना चाहिए एंड इट इज द डायरेक्शन द फोर्स शुड बी एट द सेंटर ऑफ द सर्कल. तो क्या होगा उसको सेंट्रीपिटल फोर्स बोलते हैं इसको. ऑलवेज रिमेंबर दिस. प्रॉपर्टीज क्या है सेंट्रीपिटल फोर्स का. सी अगेन आई एम टेलिंग द फोर्स इज टुवर्ड्स इनवर्ड डायरेक्शन एंड द वेलोसिटी इज मूविंग दिस डायरेक्शन. मूवमेंट इधर हो रहा है. सेंट्रीपिटल फोर्स वेक्टर क्वांटिटी बिकॉज डायरेक्शन बता रहा है एंड ऑलवेज डायरेक्टेड टुवर्ड द सेंटर ऑफ द सर्कुलर पाथ. हमेशा सेंटर में डायरेक्ट करता है. इट इज नेसेसरी टू मेंटेन सर्कुलर मोशन. अब ये इनवर्ड डायरेक्शन में पुल होना इंपॉर्टेंट है. अगर इनवर्ड डायरेक्शन में पुल नहीं होगा फोर्स तो क्या होगा वो दूसरे डायरेक्शन में चला जाएगा. सर्कुलर मूवमेंट नहीं होगा. अब ये ग्रेविटेशनल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंटरेक्शन बिटवीन द मैटर से राइज होता है. रियल फोर्स है यहाँ पे. जब आप देखो प्लैनेट व्हाट द मीनिंग ऑफ दिस सेंटेंस. मून इज मूविंग अराउंड द अर्थ. तो विच फोर्स इज कीपिंग मून टू मूव अराउंड द अर्थ. कौन सा फोर्स है. इट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स. Which force is making the earth move around the sun or star? It is the gravitational force. So it is a real force which is arising from the gravitational or electromagnetic interaction. So again the definition, remember the force which act on any object moving along a circle and is directed toward the center is called centripetal force. Now see what is the formula of centripetal force. The formula is mv square upon r. M is the mass of that object, v is its velocity, how much velocity of speed it is moving, and r is the radius of the circle. R is the radius of the. यहाँ पे speed क्यों, v क्यों, जो velocity क्यों नहीं लिखे, क्योंकि speed velocity is keep on changing ना, keep on changing, that why it is given speed. A planet also over here, I said it, keep planet mein ye ho raha hai. Planet revolves around the sun in a circular orbit in a uniform circular motion. Uniform motion hota hai. Centripetal force acting on a planet towards the sun is F equal to mv square upon r. Jo planet pe centripetal force lagega because of sun. Aur sun ke paas kahan se force aaya, gravitational pull. तो कौन सा कितना फोर्स का उसका मैग्नीट्यूड कैसे निकाल सकते हैं हम लोग. एम वी स्क्वायर अपॉन आर. एम यहाँ पे प्लैनेट का मास रहेगा, वी वेलोसिटी रहेगा प्लैनेट का, आर कैसा रहेगा डिस्टेंस फ्रॉम द सन. डिस्टेंस ट्रेवल बाय द प्लैनेट इन वन रिवोल्यूशन कितना ट्रेवल कर रहे हैं एक पूरा रिवोल्यूशन में, तो हम लोग कैसे निकाल सकते हैं. क्योंकि सर्कुलर पाथ है तो पैरामीटर ऑफ द सर्कल निकाल सकते हैं. व्हाट इज द पैरामीटर ऑफ द सर्कल. 2 पाई आर इज द फॉर्मूला. वो सर्कमफेरेंस जो होता है उसका डिस्टेंस, वो कितना डिस्टेंस का सर्कमफेरेंस, उसको पैरामीटर बोलो या सर्कमफेरेंस बोले सेम है. 2 पाई आर एंड टाइम, हाउ मच टाइम इज टेकिंग, पीरियड ऑफ रेवोल्यूशन इज टी. अभी वेलोसिटी कितना है उसका. अब जितना डिस्टेंस कवर किया या स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस ट्रेवल अपॉन टाइम टेकन. तो यहाँ पे वी का वैल्यू स्पीड या का वैल्यू क्या रहेगा, डिस्टेंस क्या है यहाँ पे, पैरामीटर या सर्कमफेरेंस या ऑर्बिट बोल सकते हैं. तो दैट इज द डिस्टेंस ट्रेवल बाय द प्लैनेट. उसका फॉर्मूला क्या है, 2πr, और कितना टाइम ले रहा है, टी. अभी देखो ये जो 2π, अभी हम लोग को मालूम था इसका सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या था, एम वी स्क्वायर अपन आर. अब मैं v के जगह पे आई कैन पुट दिस वन, आई कैन पुट 2πr अपॉन टी इंस्टीड ऑफ v. यस वी कैन पुट. जब पुट करेंगे तो क्या होगा, यहां पे स्क्वायर भी है तो यहां पे भी स्क्वायर आ जाएगा. हाँ तो यहाँ पे स्क्वायर आ गया, तो क्या हो गया ये, इसको स्क्वायर को ओपन करेंगे तो 4, 2 का स्क्वायर 4 हो गया. एम था पहले से तो बाहर था स्क्वायर के, तो एम वैसे ही
पाई के ऊपर स्क्वायर लग गया, और आर के ऊपर भी स्क्वायर हो जाएगा, और नीचे एक आर है, तो नीचे एक आर है, ऊपर दो आर है, तो वन आर क्या होगा, एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो वन यहाँ पे टू आर था, तो एक आर रिमेनिंग हो गया, रेडियस रिमेनिंग हो गया, नीचे का आर कैंसिल हो गया। अब ये टू जो ऊपर था, ये टी, ये क्या हो गया, नीचे आ गया, क्योंकि ये डिनोमीटर में शो कर रहा है, इसके लिए नीचे आ गया। यहाँ पे स्क्वायर क्यों है, क्योंकि ये पूरे ब्रैकेट के ऊपर स्क्वायर था, इसलिए यहाँ पे स्क्वायर आ गया। अभी क्या करते हैं, मल्टीप्लाइंग। अब ये एफ इक्वल टू इतना हो गया, फोर एम पाई स्क्वायर आर अपॉन टी स्क्वायर, ये इतना वैल्यू हो गया। अब ये वैल्यू को क्या करते हैं हम लोग, आर स्क्वायर से मल्टीप्लाइंग एंड डिवाइडिंग करते हैं, मल्टीप्लाई भी करते हैं और डिवाइड भी करते हैं। ऐसे करने से नंबर का वैल्यू चेंज नहीं होता है। अब किसी नंबर को टू से मल्टीप्लाई करो और टू से डिवाइड करो तो वैल्यू चेंज होगा, नहीं होगा। एट को टू से मल्टीप्लाई करते हैं कितना होगा, सिक्सटीन, और वापस से टू से डिवाइड करते हैं कितना होगा, आंसर एट ही होगा ना, तो सेम है। यहाँ पे आप रेशियो प्रोपोर्शन चैप्टर में पढ़े होंगे इसको। तो डिवाइड करने के बाद क्या आता है यहाँ पे, सी, क्योंकि आर स्क्वायर को मल्टीप्लाई होगा, आर इंटू आर स्क्वायर कितना होगा, आर क्यूब हो जाएगा। अब ऊपर भी मल्टीप्लाई तो ऊपर आर क्यूब हो गया, और नीचे क्या होगा, आर स्क्वायर हो जाएगा। अब ये क्या किया, आर क्यूब और टी स्क्वायर को साइड कर दिए, यहाँ पे था ना, इसको क्या कि अलग से प्रेजेंट कर रहे हैं। अब ये आप देखो, ऐसा आपने बैक साइड चैप्टर में पढ़ा होगा, अगर हम लोग केयरफुली देखें तो न्यूटन थर्ड लॉ क्या बोलता था, टी स्क्वायर अपन आर क्यूब बोलता था। अब ये इसका उल्टा है, अपोजिट है, आर क्यूब ऊपर है, टी स्क्वायर नीचे है, तो टी स्क्वायर अपन आर क्यूब केपलर थर्ड लॉ का क्या है, कॉन्स्टेंट है, तो मैं इसका उल्टा भी लिख सकता हूँ, वन अपॉन के लिख सकता हूँ इसके जगह पे। यस वी कैन राइट, वी कैन राइट ना, ये आर क्यूब इसका उल्टा है, तो ये वन अपॉन के यहाँ पे इसके जगह पे लिख सकते हैं। ये तो क्लियर हो गया होगा ये कैसे आया, क्योंकि यहाँ पे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किए तो ऊपर आर क्यूब आ गया और नीचे आर स्क्वायर आ गया, तो उसके बाद जब उसके जगह पे हम लोग के लिख सकते हैं, तो ये पूरे जगह पे हम लोग क्या किए, के लिख दिए, वन अपॉन के फोर एम पाई स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर के। अब यहाँ पे देखते हैं आर को छोड़ते हैं, ओके, लिव आर, रेस्ट आर क्या है, कांस्टेंट है, प्लैनेट का मास क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ऑब्जेक्ट का पाई का वैल्यू कांस्टेंट होता है और के का वैल्यू कांस्टेंट होता है, तो फोर्स अभी क्या, ये सब बाकी कांस्टेंट हो गया सिवाय आर की, तो न्यूटन क्या बोलता है इसके ऊपर। अब ये आर यहाँ पे कैपिटल क्यों बता रहे, आर यहाँ पे कैपिटल का मतलब, व्हेन आर इज द कैपिटल मींस इट इज द रेडियस ऑफ द प्लैनेट और इट इज द डिस्टेंस बिटवीन द अर्थ एंड सन, सेंटर ऑफ द अर्थ एंड सेंटर ऑफ द सन, इसको बता रहे। तो न्यूटन ने क्या कंक्लूड किया कि सेंट्रीपिटल फोर्स जो रहेगा, विच इज द फोर्स एक्टिंग ऑन द प्लैनेट, जो फोर्स प्लैनेट पे एक्ट हो रहा है, रिस्पॉन्सिबल फॉर इट सर्कुलर मोशन, वो ये फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से सर्कुलर मोशन हो रहा है, वो क्या है, इनवर्सली प्रोपोर्शन है, मस्ट बी इनवर्सली प्रोपोर्शन, किसके, स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन प्लैनेट एंड द सन, जो डिस्टेंस है सन और प्लैनेट का उसके स्क्वायर का इनवर्सली प्रोपोर्शन है, डिस्टेंस के स्क्वायर का इनवर्सली प्रोपोर्शन है, कौन, फोर्स, सेंट्रीपिटल फोर्स, ये न्यूटन ने डिस्कवर किया, कैलकुलेट किया, केपलर थ्योरी लेके न्यूटन ने इसको कैलकुलेट किया कि क्या रहेगा, हमेशा फोर्स क्या रहेगा, इनवर्सली प्रोपोर्शन देगा डिस्टेंस, मतलब कि प्लैनेट का डिस्टेंस अगर दूर हो गया सन से तो क्या होगा, फोर्स क्या होगा, डिस्टेंस ज्यादा हो गया तो फोर्स कम हो जाएगा, तो क्या होगा, वो स्लो स्लो मूव होगा, और जब डिस्टेंस कम हो गया तो प्लैनेट का पे फोर्स क्या होगा, ज्यादा लगेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स ज्यादा लगता है, इसलिए वो फास्ट मूविंग करता है। इससे पहले हम लोग पढ़ चुके थे केपलर लॉ में, तो ये न्यूटन ने इसको प्रूफ किया। न्यूटन आइडेंटिफाइड दिस फोर्स विद द फोर्स ऑफ ग्रेविटी एंड हैज पोस्टुलेटेड द इनवर्स स्क्वायर लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। अब इसको इनवर्स स्क्वायर लॉ ऑफ ग्रेविटेशन भी बोला जाता है, ये लॉ को ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, व्हाट इज द इनवर्स स्क्वायर लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, तो वी कैन दैट न्यूटन कंक्लूडेड दैट द
The centripetal force, which is the force acting on the planet and is responsible for its circular motion, must be inversely proportional to the square of the distance between the planet and the sun. ये इसका the gravitational force control the universe and decide its future. ये तो decide करने वाले अल्लाह ताला control. अब अल्लाह ताला ने ऐसा system रखा gravitational force, किसने डाला उसके बीच में? अल्लाह ताला ने डाला. तो एक प्लैनेट के अंदर ग्रेविटेशन पुल कैसे आएगा? तो अल्लाह ताला ने खुद भी रखा उसके अंदर, तो तब चल रहा है. तो अल्लाह ताला ऐसा मेंटेन कर रहे हैं. वी हैव टू थिंक, इसीलिए अल्लाह ताला बोलते हैं यू शुड पॉन्डर, हमें सोचना चाहिए कैसे पूरे यूनिवर्स चल रहा है. तो जितना ज़्यादा नॉलेज होना चाहिए उतना ज़्यादा हमें अल्लाह के करीब होंगे, अल्लाह के क्रिएशन के हम लोग जानेंगे. इट इज much weaker force than other force in nature, but it is possible to control the universe because the huge mass of the planet. अब ये gravitational pull क्या बोलते हैं कि ये weaker force होता है दूसरे force से. देखो दो दो object की है, वो आपस में pull होगा जब वो अगर एक दूसरे से attract होगा, जब वो frictional force को overcome करेगा तभी वो attract होगा. अगर frictional force को overcome नहीं करेगा तो वो attract नहीं होगा. तो weaker force है, but इफेक्ट में कब आता है? जब ह्यूज मास है प्लैनेट का, स्टार का, ये सब का मास जो है बहुत ज्यादा है, तो वहां पे इफेक्ट में आता है. अब देखते हैं एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. एक्सेलरेशन कॉज्ड बाय अर्थ ग्रेविटेशनल फोर्स ऑन एन ऑब्जेक्ट इज कॉल्ड एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. व्हाट इज द एक्सेलरेशन? जब चेंज होता है वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है या डिक्रीज हो रहा है, ये नहीं मायने रहता है. इंक्रीज भी होता है तब भी एक्सेलरेशन बोलते हैं, और डिक्रीज होता है तब भी एक्सेलरेशन बोलते हैं. रियल वैल्यू उसको डी एक्सेलरेशन बोलते हैं, रिटार्डेशन बोलते हैं. और जो इंक्रीज हो रहा है, क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है वेलोसिटी के साथ, वेलोसिटी को इंक्रीज कर रहा है तो एक्सेलरेशन बोलते हैं. तो जब भी एक्सेलरेशन वेलोसिटी चेंज होगा तो हम एक्सेलरेशन ही वर्ड यूज करते हैं. तो यहां पे जब अर्थ के फोर्स की वजह से ऑब्जेक्ट में क्या हो रहा है? चेंज आ रही है, उसके वेलोसिटी में चेंज आ रही है. एक ऊपर से ऑब्जेक्ट गिर रहा है, जैसे जैसे वो नीचे आते जाएगा उसका स्पीड क्या होगा? इंक्रीज होते जाएगा. उसका स्पीड क्या होगा? इंक्रीज होगा. इसी के लिए अगर हम लोग एक माला से कोई जंप मारे, नहीं मारना चाहिए, अगर कोई है ऐसा पागल तो जंप मारता है तो आपको उतना ज्यादा चोट नहीं आएगा. अगर चार माले से करेंगे तो ज्यादा चोट आएगा. क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन ज्यादा हो जाता है आते आते आते, तो एक्सेलरेशन ज्यादा स्पीड से गिर रहे तो आपको ज्यादा हर्ट होगा. एक माले से जंप मारे तो उतना ज्यादा हर्ट नहीं होगा. गॉट दिस पॉइंट? सी इफ द एम इज द मास ऑफ द अर्थ, अर्थ के मास को हम लोग कैपिटल से लिखते हैं और दूसरे ऑब्जेक्ट के मास को स्मॉल से लिखते हैं. अर्थ के रेडियस को हम लोग कैपिटल आर से लिखते हैं और ग्रेविटी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को स्मॉल जी से लिखते हैं. किसे लिखते हैं? स्मॉल जी से. इफ एम इज द मास ऑफ द अर्थ एंड एम इज द मास ऑफ द ऑब्जेक्ट, आर इज द डिस्टेंस बिटवीन देयर सेंटर, देन अकॉर्डिंग टू न्यूटन लॉ ऑफ ग्रेविटेशन क्या बता रहा है? एफ इक्वल टू फोर्स कितना रहेगा? जी यूनिवर्सल कॉन्स्टेंट, मास ऑफ अर्थ मल्टीप्लाइड बाई मास ऑफ ऑब्जेक्ट अपॉन आर स्क्वायर, दैट इज डिस्टेंस स्क्वायर. ये फोर्स अप्लाई होगा, ये फोर्स अप्लाई होगा. अभी हम लोग ग्रेविटी को कैलकुलेट करेंगे, ग्रेविटी का वैल्यू. अभी मुझे मालूम है फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम ए मास इनटू एक्सेलरेशन होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन होता है. अब यहां पे कौन सा एक्सेलरेशन है? यहां पे जी है, दैट इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी. तो एक जगह पे हम लोग जी लिख सकते हैं. यहां पे एक्सेलरेशन है जी, जो स्मॉल जी है वो क्या बता रहा है? एक्सेलरेशन ड्यू टू अर्थ, ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अर्थ. और नॉर्मल एक्सेलरेशन को ए से डिनोट करते हैं. और फोर्स का फॉर्मूला आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़े, फोर्स इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन. अभी क्या किए यहां पे, फोर्स के जगह पे एमजी लिख दिए और एमजी इक्वल टू जी एम एम मल्टीप्लाइड बाय आर स्क्वायर. अभी यहां पे एम यहां पे भी है और एम यहां पे भी है, ऑब्जेक्ट का मास है तो एक दूसरे को कैंसिल कर देगा. अब ये जी स्मॉल जी, यहाँ पे गलती से कैपिटल जी लिखा हुआ है, ये स्मॉल है, बाय मिस्टेक इट इज कैपिटल जी, इट शुड बी स्मॉल जी. और ये जो जी है ये यूनिवर्सल कॉन्स्टेंट है, जो आप आगे चैप्टर में पढ़ चुके, जिसका वैल्यू 6.67 मल्टीप्लाइड बाय 10 टू पावर -11 है.
ये हो गया। अब यहां पे आर क्या, अगर ऑब्जेक्ट क्या है, आर की सरफेस के पास रहता है, आर क्या है ऑब्जेक्ट, आर की सरफेस पे रहता है, तो हम लोग रेडियस को, आर्थ के रेडियस को क्या मान सकते हैं, डिस्टेंस मान सकते हैं, यस, और वैल्यू ऑफ जी कैलकुलेट कर सकते हैं। सी द वैल्यू ऑफ एवरीथिंग इज गिवन, दिस इज अ स्मॉल जी, ओके, दिस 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 ऑल अ स्मॉल जी एंड दिस इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो एसआई यूनिट क्या है इसका, जी का मीटर पर स्क्वायर है, मीटर पर स्क्वायर, सेम जो एक्सेलरेशन का है वही इसका भी है। तो मास ऑफ द अर्थ इज दिस मच, 6 इंटू मास ऑफ अर्थ इज गिवन, तो व्हाट इज द वैल्यू, दिस वन, 6 इंटू 10 टू पावर 24 के जी, एंड रेडियस क्या अर्थ का, दिस इज द रेडियस, इट शुड बी इन कैपिटल लेटर, 6.4 मल्टीप्लाइड बाय 10 टू पावर 6 मीटर रिस्पेक्टिवली। देखो अभी यहां पे तो g का वैल्यू मालूम है हमें, 6.67 मल्टीप्लाइड बाय 10 टू पावर माइनस 11 मल्टीप्लाइड बाय मास ऑफ अर्थ अपॉन रेडियस ऑफ अर्थ का स्क्वायर है, यहां पे स्क्वायर नहीं मेंशन है, स्क्वायर होना चाहिए। तो सबको कैलकुलेट करेंगे, इफ यू कैलकुलेट इट वी विल गेट द वैल्यू 9.77 मीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर, ये इतना ग्रेविटी का वैल्यू आएगा, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी हमारे अर्थ के पे क्या रहता है, इतना वैल्यू रहता है। तो वी हैव टू रिमेंबर दिस, इसको 9.8 भी बोलते हैं, या वैल्यू समटाइम गिवन 10 रहता है कभी या 9 रहता है। अगर ऑब्जेक्ट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ है तो हम लोग क्या लिए थे, रेडियस आर लिए थे। अभी देखो क्या जी का वैल्यू चेंज होते रहता है अर्थ के ऊपर आसपास,